नमस्कार दोस्तों। सर्दियों के अंदर हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। उसे बढ़ाने के लिए आज मैं आपको कुछ घरेलू उपाय आपको बताने जा रहा हूँ जो आपको घर में मिल जाते हैं, ताकि आप सर्दी जुकाम से और बुखार वगैरह जो है उनसे आप निजात पा सकें। तो पहली चीज़ है तुलसी। सुबह खाली पेट 4-5 तुलसी के पत्ते खाकर पानी पी ले, इससे संक्रमण में बचाव होता है। दूसरी चीज़ आती है 1 गिलास पानी में 2 इंच दालचीनी डालकर उबालें, इसे चाय की तरह पी लें। फिर आता है काली मिर्च। 3-4 काली मिर्च गुड़ और हल्दी को मिलाकर खाने से रोग प्रतिरोधकता क्षमता बढ़ती है। अगला है अश्वगंधा पाउडर। सुबह या शाम के समय 1 चम्मच अश्वगंधा पाउडर को 1 गिलास दूध के साथ आप पी सकते हैं। अगली चीज़ है जायफल। सब्जी पकाते समय उसमें जायफल डाल दें। सब्जी खाने से पहले निकाल लें। ये जायफल को 5-6 बार काम में ले सकते हैं। अगला है जावित्री। जावित्री भी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में कारगर होता है। सर्दियों के मसाले के रूप में इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।